हेलो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को आज बटरफ्लाई बनाकर दिखाऊंगा। तो चलिए नट को खोलते हैं फिर। तो देखिए नट को मैं खोल रहा हूँ। देखिए मैंने नट को खोल दिया है और इसके अंदर का भाग आप देख सकते हैं। मैं नज़दीक से दिखा रहा हूँ तो आप लोग देख लीजिए। और इसमें देख सकते हैं आपकी एक तो वायर जो है वो जल चुका है, तो इसी को हम आज ठीक करते हैं। तो देखिए वायर पूरी तरह से जल चुका है, इसको हम आज ठीक करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। ये देख सकते हैं आप दोस्तों, वायर है एक लाल, एक हरा, एक नीला, एक काला है। तो 3 वायर होते हैं इसमें और एक जल चुका है, 2 अभी अच्छे हैं। तो हम तीनों को बदल देते हैं, तीनों को कट कर देते हैं। तो ये देख सकते हैं हमारा रॉड है, ये रॉड भी एक बार जल चुका है, तो थोड़ी सी ये लाल हो चुका है। मतलब पूरी तरह से जला नहीं था, तो अभी भी बचा हुआ है। इस वायर को हम कट कर लेते हैं। तो इसमें कट करके हमें फिर से इसको लगाना है, तो इसको हम कट कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने एक कैंची का जुगाड़ किया है, तो मैं कैंची से इसको कट कर लेता हूँ। तो ठीक है, मैं इसको कट करता हूँ। तो इस वायर को मैं कट कर देता हूँ। तो ठीक है, इसको मैं कट कर देता हूँ। मैंने कट कर दिया और अब लोग नीचे से निकाल लेता हूँ। इसका कट कर रहा हूँ, इस वायर को भी कर रहा हूँ कट, और उसको भी, तीनों वायर को मैंने कट कर दिया है। तो यहाँ पर हमारा जो वायर है वो अलग हो चुका है इससे। मैं उसको निकाल ले रहा हूँ। तो मैंने वायर को निकाल लिया है। ये देख सकते हैं एक छोटा एक बड़ा है, ताकि एक में सट कर शॉर्ट ना पड़े, इसके लिए छोटा और बड़ा बनाया गया है। तो इसमें हम अब तार को कट करके जोड़ेंगे। तो इसके लिए हम तार को कट कर लेते हैं। तो मेरा वायर वहाँ रहा है, नीचे गिर गया था, मैं उसको ले लेता हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पे मेरा वायर है और इधर एक बोर्ड में लगता है, और इसमें 3 वायर है, इसको 3 इसमें रहता है, 3 बोर्ड में को लगता है। तो इसको हम कट कर लेते हैं। एक कैंची से कट करते नहीं बन रहा है, इसके लिए हमें ब्लेड ले लेते हैं। तो फिर देखिए ब्लेड लेकर मैं कर ले रहा हूँ, ब्लेड से कट कर ले रहा हूँ। तो इसको धीरे धीरे कट करेंगे दोस्तों, ब्लेड से। ये नहीं कि एक बार जोर से कर दिए, ताकि अंदर का जो वायर है वो कटे ना, क्योंकि कट जाएगा तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा दोस्तों। ये देख सकते हैं मैं इसको धीरे धीरे कट करता हूँ। इसको मतलब कि आराम से ही कट करना चाहिए, क्योंकि अंदर का जो वायर होता है वो पतला होता है, तो वो कट जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी।
यहाँ पे प्लास है, उसके सहायता से तार को कट करके बांध सकते हैं। तो वही दूसरे वाले तार को मैं बांध लेता हूँ, थोड़ा लंबा कट कर लेता हूँ। ताकि वो नट मतलब कि खुल ना जाए। तो नट को अच्छे तरीके से मैं कस लिया हूँ और पीछे से मैं कस दे रहा हूँ अच्छे से। पीछे से मैं अच्छे से कस दिया, देखिए अच्छे से मैं और अच्छे से कस लेता हूँ ताकि फिर बाद में कोई दिक्कत ना हो। तो ठीक है, मैं पीछे से कस रहा हूँ। मैंने कस दिया है, इसे टाइट कर लिया है। अभी हमारा तीनों वायर लग चुके हैं। अब इसे हमें बस मतलब कि ढांचे को बैठाना है बस। तो देखते हैं, अब ये वायर है, ये बोर्ड में लगेगा और ये पानी में रहेगा। तो ठीक है, फिर देखते हैं, इसको बैठा देते हैं। तो बैठाने में फिर यहाँ पर वायर को मैं अच्छे से कर लेता हूँ। नट तो वहाँ पर का क्योंकि क्लिप नहीं है, वो उसको मैं जुगाड़ करता हूँ उसका। तो ठीक है, वहाँ पर हो जाता है, उसको हम जुगाड़ कर लेते हैं। तो मेरे में का मतलब कि टूट गया है, तो मैं उसको जुगाड़ करता हूँ। ठीक है, कोई जुगाड़ लाता हूँ। ये देखिए, मैंने पिचकारी का जुगाड़ लाया है। मैं पिचकारी से उस बेल्ट को लाऊंगा। तो चलिए पिचकारी को मैं कट कर लेता हूँ। पिचकारी को बेल्ट मतलब कि इसका कट कर बेल्ट बनाऊंगा। तो पिचकारी को मैं कट कर लेता हूँ। तो देखिए, पिचकारी को मैं कट कर ले रहा हूँ, उसकी लंबाई के अनुसार हमें कट करना है। तो ठीक है, मैं इसको धीरे से मतलब कि कट कर ले रहा हूँ। तो मैं कट कर लिया हूँ, धीरे से कट कर ले रहा हूँ इधर से भी। ये देखिए, तो इस बेल्ट बन चुका है हमारा। जुगाड़ू बेल्ट है ये, तो इसमें कस देंगे। ये देखिए, हम कस रहे हैं। तो इसको हम अच्छे से मतलब कि वायर रहता है, उसको अच्छे से बेल्ट के हिसाब से उसका मोटाई कर देंगे ताकि टाइट रहे वो। देखिए, मैं उसको और अच्छे से कर ले रहा हूँ। आप भी उसके हिसाब से मोटाई कर लीजिएगा ताकि वायर को अच्छे से सपोर्ट करे वो बेल्ट, नहीं तो फिर किस काम। और मैं इसको कस लेता हूँ। फिर देखिए, मैं कस रहा हूँ। दोनों नटों को मैं अच्छे से कस ले रहा हूँ। आप भी अच्छे से कस लीजिएगा, अच्छे से टाइट कर लीजिएगा ताकि वो वायर को सहारा प्रदान करते रहे। तो फिर कैसे काम करेगा बेल्ट। ये हमारा लग चुका है एक बार का कवर। अब दूसरा ढक्कन को हम कस के
इसको अच्छे से फिट कर देंगे। तो दूसरे वाले ढक्कन को देखिए, हम दूसरे ढक्कन को मतलब कि फिट करेंगे इस पर, और फिर ये हमारा वाटर हीटर बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसको हम फिट करते हैं, देखिए अच्छे से करके। ये तीनों नटों को हम कस देंगे। ये देखिए, मैं तीनों नटों को कस दे रहा हूँ। ये पहले नट को मैं कस रहा हूँ। ये अच्छे से कस दीजिएगा ताकि हमारा वाटर हीटर अच्छे से तैयार हो जाए, नहीं तो ढीला रहेगा तो फिर गड़बड़ी है। ये मैं कस दे रहा हूँ तीनों नटों को, आप भी कस लीजिएगा। तो तीनों नटों को मैं कस दे रहा हूँ। ये देखिए, मैं तीनों नटों को कस दे रहा हूँ, आप भी धीरे से कस लीजिएगा। तो देखिए, हमारा वाटर हीटर में पीछे वाले नट को भी कस दे रहा हूँ ताकि उस पर ज़्यादा जोर न पड़े। तो ये देखिए टाइट हो गया है। हमारा वाटर हीटर अब बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम टेस्ट करते हैं लाइव प्रूफ के साथ। मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा कि यह बना है या ना बना है। तो देखिए, मैं इसको अभी टेस्ट करके आप लोगों को यहाँ पर आप देख सकते हैं। मैं इसका टेस्ट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। यह हमारा हीटर है, इसे हम इस जल में डालते हैं, पानी में डालते हैं। यहाँ पर इसे भरपूर मात्रा में इसको हम कर देते हैं। यहाँ पर ठीक ठाक होता है या ना होता है। यहाँ पर ये हो गया है, जल में चला गया है। अब इसको हम यहाँ पर बोर्ड में लगाएंगे। तो यहाँ पर हमारा बोर्ड है, इस बोर्ड में हम यहाँ पर लगा देते हैं। इसको इस बोर्ड में लगा दिए हैं और अब इसे हम चालू करके देखते हैं। तो चालू हो गया है। अब कुछ देर हमें इंतज़ार करना है। कुछ देर बाद इस पानी को हम देखेंगे गर्म होता है या ना होता है। इस पानी में आप अभी ही ध्यान दे सकते हैं। पानी थोड़ा थोड़ा उबलन हो रहा है। पानी में आप देख सकते हैं पानी यहाँ पर कितना, मतलब कि मैं आप लोगों को वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए, नहीं तो आप बोलोगे कि वीडियो फेक है, वीडियो अच्छा नहीं रहा। वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। मैं आप लोगों को वीडियो को इसी मतलब कि यहीं पर रह के वीडियो को आप लोगों को मैं दिखाऊंगा एकदम लाइव प्रूफ के साथ कि 2 मिनट आप लोग देखिए। मैंने अभी किया है और 2 मिनट में आप लोगों को पानी उबलने लगेगा। पानी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये उबलन हो रहा है। इसमें थोड़ा थोड़ा देख सकते हैं आप लोग, उबलन शुरू हो गया है। उबलना मतलब कि शुरू हो गया है। आप लोग देख सकते हैं टाइम अपने मोबाइल के अंदर कि 2 मिनट में ये पानी उबलना शुरू हो गया है। तो फिर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि मैं अच्छे से अच्छे टिप्स आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। धन्यवाद। आप लोगों को विश्वास होगा, देख सकते हैं।